आज नहीं तो कल, ये अगेन सुप्रीम कोर्ट विल क्वालिफाई डेफिनेटली इन माय ओपिनियन दैट देयर शुड बी रीजनेबलनेस इन दैट ऑल्सो. दे विल ट्राई टू स्ट्राइक द बैलेंस बिटवीन द एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन ऑफ बैकवर्ड क्लासेस एज वेल एज एफिशिएंसी ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन ऑल्सो इन गवर्नमेंट. बट वी विल वेट फॉर दैट. Then 16(1), it includes, it is mentioned employment and appointment, but it includes termination also. State को ये power है, ये services terminate की जा सकती है. अगर you are not complying with the certain rules and regulations in the departments or services, or you are going beyond that. As I have mentioned, it covers initial appointment, promotion, matter relating to salary, increment, leave, gratuity, pension, age of superannuation, etc. Everything. Then, so far as promotion is concerned, एक हमारे यहाँ आप काफी सर्विसेज में देखेंगे डायरेक्ट अपॉइंटमेंट है और एक प्रमोटीज होते हैं. एक आदमी डायरेक्ट सिविल सर्वेंट बन गया, आईएएस अपॉइंट हुआ, उसकी फर्स्ट पोस्टिंग एज एसडीएम होती है, फिर एडीएम होती है, डीएम होती है, सो ऑन. और दूसरे कोई व्यक्ति आईएएस की जो प्रमोशन होती है उसको आईएएस का जो कार्डर मिलता है वो बड़ा शॉर्टली मिल जाता है उसके सर्विस टेन्योर में. अल्टीमेटली वो डीएम फुल फ्लेज्ड हो जाता है 2-3-4-5 साल में. और जो स्टेट पीसीएस से जाते हैं एसडीएम वगैरह, दे टेक अराउंड 15 इयर्स और सो, 15-20 इयर्स, वेरीज फ्रॉम स्टेट टू स्टेट एज पर देयर कार्डर. तो इट हैज बीन हेल्प कि प्रमोटी में और जो डीआरस है उनकी फर्दर अगर प्रमोशन होनी है तो उसमें डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा. दे विल बी एट पार नाउ. प्रमोशन होकर कोई किसी कैडर में अगर आ गया है और दूसरे लोग डायरेक्ट वहां पर आए हुए हैं, जो फर्दर प्रमोशन होगी तो उसमें डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा. फ्रॉम विच लेवल? नो लेवल, एवरीवेयर, एट एवरी स्टेज, बारिंग फ्यू सर्विसेज. वो छोटी हम उस पर नहीं जाते हैं. हम मान लीजिए फोर्थ क्लास सर्विसेज है या एलडीसी है, यूडीसी है, वी आर नॉट गोइंग बाय दैट. वी आर डीलिंग द हायर लेवल सर्विसेज ओनली. यस यस यस. यू मे से फ्रॉम अंडर सेक्रेटरी एंड अबव इन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. सी, बीइंग ए स्टूडेंट ऑफ लॉ, आवर प्राइम कंसर्न इज दैट once there is a dispute between DRs and promotee regarding their further promotion, there cannot be any discrimination. वो government के अलग अलग standards हैं, वो है executive के अलग अलग standards हैं, different criteria हैं LDC के लिए, UDC, so on. We need not to go in that. State of Kerala versus NMS Thomas, very famous judgment. One permits reasonable classification. See, if we read 16.1 and 16.4, in earlier judgments, it was held that 16.4 is exception to 16.1. But subsequently, those judgments were overruled, and latest position is 16.4 is explanatory of 16.1. As I have mentioned in the first class, Article 14 would have been sufficient for all the fundamental rights. Similarly, it's the duty of the state
to provide its citizen equal opportunity in employment and appointment. Once equality word is there, only with the help of 16(1) reservation could have been given to backward classes also, which are not adequately represented. In view of that, like in 15(4), specifically mentioned scheduled caste and scheduled tribe. It is not mentioned in that way. But with the same analogy, under 16(4) is explanatory of 16(1), not exception. Then rule of carry forward came. It was struck down in Devdasan case. Then Akhil Bharatiya ABSK Sangh versus Union of India. Carry forward rule was extended from 2 to 3 years, and 64.4% reservation was held reasonable subject to judicial review. Though in M.R. Balaji it was held, it should not be beyond 50%. But still that rule is good. But in certain exceptional circumstances, taking into consideration the prevailing circumstances of different states, subject to judicial review, variation is allowed. So, in this case, ABSK Sangh, Balaji judgment was overruled. Balaji as well as Devdasan impliedly overruled, not expressly or specifically overruled, but impliedly overruled. Then Indra Sahni vs. Union of India, very famous case, popularly known as Mandal Commission case. It has been heard in that case. Article 16, sub clause 3, Article 16, sub clause 5, Article 19(2) to 19(6), reasonable restrictions. Use word lobe means it can be done by a law, not by executive order. It was also held in Indra Sahni case. 16(4) and 15(4) are not exception to 16(1) and they are explanatory. Then there was a classification. If you recall it, I think first time it came in Bihar. Backward classes and more backward classes. Reservation for backward classes and more backward classes. It was held a valid classification because the backward class may go by all the benefits and more backward classes may be left out from their share in the employment or appointment. Section 4, only backward classes but not SC/ST as in 15(4), I have already mentioned. So separate for SCs and STs, reservation is there. Now question arises, up to what extent reservation should be there? In Balaji case, it was held, it should not exceed 50%. Then Devdasan case, it was held, the rule of 50% in Balaji case was a good law.
Then Thomas case, N.M. Thomas case, again it was held that generally 50% reservation is good. But 2 years extension was given to pass the exam and overruled Balaji case. In Vasant Kumar case, it was given 2 to 3 years and Thomas case was indirectly overruled. But Supreme Court held 50% generally good rules relaxation with extreme precaution. There was a lot of debate in Indira Sahni case. And all these things were settled. Carry forward rule, up to what extent there should be reservation, everything was settled. Backward classes and more backward classes. Now, government came with 81st amendment, as I have told, to nullify the effect of all these judgments of the Supreme Court to uphold the carry forward rule, as I have mentioned earlier. Now, any ambiguity on Article 16 to any person? I am touching only the relevant part which is useful to all of you. And if you read only a single book, it's very confusing. If you read V.N. Shukla, then you go through the D.N. Pandey, D.T. Pandey, I think. Then Rahul also material. Then certain things may not be clear. So, I am going through at least 3 books. Then I am compiling all these things. Because while I was also a student, it was very confusing for us while we used to read constitutional law. समझ में नहीं आता था कि रिजनेबलनेस आ गई, 14 में ये आ गया, 15 में वो आ गया, 16 में ये आ गया, वो उसकी एक्सेप्शन है, 16(1) में भी दे दिया, 16(4) में भी दे दिया, वहाँ बैकवर्ड क्लासेस दे दिया, वहाँ शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब दे दिया, 15(4) में ये दे दिया, वहाँ डिस्क्रिमिनेशन के ग्राउंड डिफरेंट दे दिए या 2 ऐड कर दिए, तो बड़ा कन्फ्यूजिंग हो जाता था. बट backward classes and more backward classes? See, as per the Supreme Court judgment, they directed the states that they will appoint a commission. The commission will go through each and every aspects. They will deal with all the classes residing in that particular state and they will give the reasons which are the backward classes and which are the most backward classes, and that will report will be submitted to the concerned state government, or in case central government requires, to the state government, central government, and they will discuss that and accordingly they will adopt the report subject to certain modifications, whatever is required. Every state it is different. Yeah. In every state, you see, one example I give you, in Haryana, Delhi or Rajasthan, NCR, Guptas are forward class. But if you go to Bihar, one class of Guptas, that is in backward class, जो लोग बिहार से हो जानते होंगे. So it varies from state to state. In one bordering area of Karnataka, one class is OBC, but the same class in the bordering area of Andhra Pradesh, they are forward. So varies from state to state, from peculiar circumstances of different state. They have to analyze each and everything.
वेरीज फ्रॉम प्लेस टू प्लेस। अब मान लीजिए एक पर्टिकुलर क्लास रेगिस्तान में रह रही है, उनके पास खाने पीने का कुछ नहीं है, दे मे बी फॉरवर्ड क्लास ऑफ एनसीआर बट दे मे बी गिवन द स्टेटस ऑफ बैकवर्ड क्लास इन दैट एरिया, उनकी बैकवर्डनेस को उनको देखते हुए तो वेरीज। नाउ आर्टिकल 19, ऑल द राइट्स कन्फर्ड ऑन द सिटीजन्स अंडर आर्टिकल 19 आर नॉट एब्सोल्यूट राइट्स बट सब्जेक्ट टू सर्टेन रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस विच आर मेंशन्ड इन 19(1). ऑल द राइट्स आर मेंशन्ड इन 19(2). रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस आर मेंशन्ड 2 to 6। सो आई हैव डेड दोज थिंग्स देन एंड देयर apart from going from 2 to 6. Now 19(1)(a) freedom of speech and expression. Every citizen will have the right of freedom of speech and expression within the territory of India. But it is subject to certain reasonable restrictions. Like there are several restrictions on this right. Sovereignty and integrity of India. In case state is coming with any law and some rights of freedom of speech and expression is dangerous or not compatible with the sovereignty and integrity of India, then state can put restriction on that. Then security of the state, friendly relationship with foreign states, public order, very wide term. Public order, security of the state, then public order, then sovereignty and integrity of India. अगर ring बनाएंगे तो आप ऐसे बनता है. Decency and morality, contempt of court, defamation or incitement of offences. Then second right is to assemble peacefully and without arm. Sovereignty, there are two reasonable restrictions on this right. Sovereignty and integrity of India and public order only. These are the two. Then to form the associations or unions. Reasonable restrictions are sovereignty and integrity of India, public order and morality. One more edit. Then to move freely throughout the territory of India. Restrictions are in the interest of general public. See, a different phenomena aa gaya isme. In the interest of general public, protection of interest of ST. Chuki free movement ki baat aa rahi hai na. Move freely throughout the territory of India. हमारे scheduled areas हैं कुछ, या scheduled tribes dominated areas हैं, वहाँ free movement आपको allowed नहीं है। Nagaland है, अंडमान निकोबार चले जाओ, वहाँ एक particular tribes है जो कि extinct हो रही है, वहाँ पर buses में बैठ के जा सकते हैं आप, वहाँ नीचे उतर के movement नहीं ले सकते, घूम नहीं सकते। अगर कोई घूमने गए हो आप लोगों में से अंडमान निकोबार में, नागालैंड का कुछ एरियाज है और भी कई स्टेट काफी एरियाज है ऐसे। इन द इंटरेस्ट ऑफ जनरल पब्लिक, प्रोटेक्शन ऑफ इंटरेस्ट ऑफ एसटी, टू रिजाइड एंड सेटल इन एनी पार्ट ऑफ द टेरिटरी ऑफ इंडिया। इन द इंटरेस्ट ऑफ जनरल पब्लिक, टू प्रोटेक्ट द इंटरेस्ट ऑफ एसटी। आप देखेंगे हिमाचल में, उत्तराखंड में आप अगर सेटल होना चाहें तो आप एक शायद दो नाली का क्राइटेरिया वहां रखा हुआ है, उससे ज्यादा लैंड आप परचेज नहीं कर सकते। इन द इंटरेस्ट ऑफ जनरल पब्लिक,
लोग बना रखा है 300 गज से ज्यादा नहीं, 300 गज से ज्यादा नहीं कर सकते। मैं नालियों बता रहा हूँ आपको, माई बेसिक आइडिया इज टू कन्वे यू द बेसिक लॉ। वो 300 गज है कि 500 गज है, 250 गज है, डज नॉट मैटर फॉर अस, बट जो मेरा जनरल आइडिया है वो शायद दो नाली का है कॉन्सेप्ट। आप देखेंगे कि जहां शेड्यूल ट्राइब एरियाज है वहां पर आप लैंड नहीं परचेज कर सकते हैं। कोई भी शेड्यूल ट्राइब की लैंड शेड्यूल ट्राइब ही खरीद सकता है, जनरल आदमी नहीं खरीद सकता है। लाइक झारखंड, ये आप लोगों को पता होगा इन चीज का। तो ये एक बेसिक, एक रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस स्टेट इंपोज कर सकती है बाय ए लॉ, नॉट बाय एग्जीक्यूटिव ऑर्डर। देन एफ, देयर वाज राइट टू प्रॉपर्टी विच वाज रिमूव्ड आफ्टर 44th अमेंडमेंट 78, टू प्रैक्टाइज एनी प्रोफेशन और कैरी ऑन एनी ऑक्यूपेशन ट्रेड और बिजनेस, बट अगेन देर आर रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन ऑन दिस राइट ऑल्सो। इन द इंटरेस्ट ऑफ जनरल पब्लिक, प्रोफेशनल और टेक्निकल क्वालिफिकेशन, भाई मैं ये कहता हूं मुझे मेडिकल साइंस का नॉलेज है, कहीं भी एक दुकान किराए लेके और स्टेथोस्कोप लेके बैठ जाऊंगा और ट्रीटमेंट करूंगा, नो। स्टेट को राइट है उसमें एक टेक्निकल क्वालिफिकेशन रख सकती है कि आपको MBBS होना जरूरी है, या कोई भी आदमी कहे जी मैं बहुत अच्छा, मुझे कंस्ट्रक्शन का नॉलेज है, आपको कोठी बनानी है, मकान बनाना है, कुछ भी बनाना है तो मैं नक्शा बना के दे दूंगा। जब आप सबमिट करेंगे तो पास नहीं होगा, उसके लिए आर्किटेक्ट होना चाहिए, तो वो एक क्वालिफिकेशन रख दी गई है। ये अंजू कवर है, हमारी लेडी मेंबर एग्जीक्यूटिव है, वेरी डायनेमिक। टू कैरी एनी बिजनेस ट्रेड इंडस्ट्री और सर्विस by the state to the exclusion complete or partial of citizens or otherwise। शराब के ठेके, अब मैं कहूँ मैं दुकान खोल के शराब बेचनी शुरू कर रहा हूँ, मेरा बिजनेस है, जैसे परचून की दुकान खोल लेते हैं, यू आर नॉट अलाउड। स्टेट लॉ लेके आ गई इन द इंटरेस्ट ऑफ जनरल पब्लिक कि हर कोई आदमी आप शराब का ठेका नहीं खोल सकता है, वो स्टेट लाइसेंस देगी तब होगा, स्टेट को उसकी फीस देनी पड़ेगी, तो आप ऐसे नहीं खोल सकते। ये फंडामेंटल राइट तो है आपको, ऑक्यूपेशन का, ट्रेड का, बिजनेस का है, बट स्टेट को भी पावर है कि वो रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन लगा सकती है टू पार्शियल और कंप्लीट एक्सक्लूजन ऑफ द सिटीजन। जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया शराब का ठेका है, और मैंने बताया कि कोई प्रोफेशन आप चूज करना चाहते हैं, सपोज बहुत सारे ट्रेंड मुंशी हैं हमारे यहाँ पुराने, 20-20, 30-35 साल पुराने, और वो लॉयर से ज़्यादा नॉलेज रखते हैं बहुत सारे, उनके पास आप जाएंगे जजमेंट भी बता देंगे, आपको ये भी बता देंगे केस कैसे लड़ना है, दे नो ईच एंड एवरीथिंग, बट दे कांट अप कैरी द कोर्ट्स। सो टेक्निकल क्वालिफिकेशन हैज बीन प्रेस्क्राइब्ड बाय लॉ, यू शुड बी अ लॉ ग्रेजुएट ओनली, देन यू कैन अपीयर इन द कोर्ट ऑफ लॉ एंड प्लीड बिफोर अ कोर्ट ऑफ लॉ। आपको कितना भी नॉलेज हो उसके लिए। एज आई मेंशन्ड अर्लियर व्हाइल आई वाज गिविंग द बर्ड आई व्यू ऑफ दीज सेक्शंस, दीज राइट्स आर कन्फर्ड ऑन द natural citizens only, not juristic person, but after bank nationalization case and newspaper case it has been held by the Supreme Court that those who are shareholder
in those companies they can also exercise their rights. So indirectly juristic person को right दे दिया गया है freedom of speech and expression का. Now question arises, what is the test of reasonableness? Reasonable restrictions have been imposed under Article 19, 2 to 6. Now question arises, what is the criteria of reasonableness? In various judgments, Supreme Court and our High Courts, they have held that number one, reasonable restrictions can be imposed by law, not by executive order. Number two, whether the restriction is reasonable or not, court will decide, not the executive. Court will decide only reasonableness, not the law. Whether the restrictions are imposed reasonable or not, court will decide it, but not the law, whether the law is also reasonable or not, under which those reasonable restrictions have been imposed. Balance between individual rights and social control permitted by clause 2 to 6 of Article 19. There should be a balance between the individual's right and social control. हम कोर्टों में भी आर्गुमेंट्स करते हैं, जब खास तौर पर बेल वेल के टाइम बहुत बार एक आदमी ने भी ऑफेंस वही किया, दूसरे ने भी वही किया, एक को बेल मिल जाती दूसरे को नहीं मिलती, समटाइम्स कोर्ट का ये ऑब्जर्वेशन होता है ही इज मोर डेंजरस टू द सोसाइटी, इसलिए डिक्लाइन कर दी जाती है इन द सेम सर्कमस्टांसेस. Cannot be any exact standard or general pattern of reasonableness which can be laid down. It varies from case to case and it has to be judged on its own merit. Reasonableness, it must be from the substantive as well as procedural point. It was also held that reasonable restrictions imposed in view of directive principles, it was held that is reasonable. It's, there should be objective standard, not the subjective standard. Objective standard kya hai? ऑब्जेक्टिव स्टैंडर्ड ये है कि अल्टीमेटली उसका इफेक्ट क्या आ रहा है. मे बी विद इन द पैरामीटर्स ऑफ लॉ इट मे अपीयर दैट इट इज रीजनेबल, बट इन केस इट्स इफेक्ट इज नॉट रीजनेबल देन इट विल बी हेल्ड अनकॉन्स्टिट्यूशनल. देन under Article 14, as I have already told, reasonable classification, class based on intelligible differentia, forming a group separately, left out with other groups, having a rational relationship with the object sought to be achieved. In case these requirements are fulfilled, again it is a reasonable restriction. Now, whether commercial speech or commercial advertisements included under the freedom of speech and expression or not. Though earlier there was a Hamdard case in which it was held that there were advertisements, though it has been held by the Supreme Court in several judgments that advertisements is also
तो टाटा वालों ने अलग से पब्लिश कर दिया था, तो उसमें स्टेट गवर्नमेंट और डिपार्टमेंट सुप्रीम कोर्ट गया कि ये जो टाटा की येलो पेजेस है, दीज आर द कमर्शियल एक्टिविटीज, डायरेक्टरी छापना इज ऑल्सो फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन है, क्योंकि किसी भी आदमी को राइट है ना कि उसको हर चीज का इंफॉर्मेशन मिलना चाहिए, मुझे जरूरत है टेलीफोन नंबर ढूंढना तो मैं डायरेक्टरी देखूंगा, तो उसमें कवर्ड है, देयर इज नो डिस्प्यूट अबाउट दैट। बट नाउ क्वेश्चन अराइजेस कि ये स्टेट का प्रीरोगेटिव है डायरेक्टरी छापना, ये टाटा ने जो येलो पेजेस को छापा है ये कमर्शियल एक्टिविटीज कर रही है, बट इट वॉज हेल्ड इन टाटा प्रेस केस, कमर्शियल स्पीच एंड एडवर्टीजमेंट इज कवर्ड अंडर आर्टिकल 91A इन ए डेमोक्रेटिक कंट्री वेयर इकोनॉमी इज ग्रोइंग, टू मेंटेन दैट कमर्शियल एक्टिविटीज आर ऑल्सो पार्ट ऑफ फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन, अदरवाइज दे कांट सर्वाइव। अपार्ट फ्रॉम दैट एवरी पर्सन हैज द राइट टू रिसीव कमर्शियल इंफॉर्मेशन, देयर शुड बी फ्री फ्लो ऑफ कमर्शियल स्पीच विच इज इंडिस्पेंसेबल, विदाउट विच देयर कैन नॉट बी ऑनेस्ट एंड इकोनॉमिकल मार्केटिंग बाई पब्लिक इन ए डेमोक्रेटिक सेटअप। And it was also held that commercial ads are facet of Article 91A. So government cannot stop it. Partly overruled the Hamdard case and said case applied only to obnoxious and misleading ads and not all ads. Then देखिए जितना मूवीज है मूवीज देखते हैं ना, अभी तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है कि मैं अपने विचारों को एक मूवी बना के उससे एक्सप्रेस कर रहा हूं लोगों तक पहुंचे, कितनी वीडियो आप यूट्यूब पे देखते हैं, न्यूज पेपर तो है ही, हालांकि फ्रीडम ऑफ प्रेस is not expressly mentioned in our constitution, unlike US constitution. USA में freedom of press specifically mentioned है, हमारे यहाँ नहीं है। It was covered by various judgments of Supreme Court. आप फिल्म देखते हैं, फिल्म में आपने देखा होगा यू और ए, एक अडल्ट होती है ए वाली और यू, यू फॉर ऑल होती है, कोई भी देख सकता है, जो अडल्ट मूवीज है उसमें जो मेजर होते हैं वही देख सकते हैं, माइनर नहीं देख सकते। इट वॉज चैलेंज्ड कि ये जो डिफरेंशिएशन है डिस्क्रिमिनेशन है ये रीजनेबल नहीं है, केस था के अब्बास वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया, फिल्म थी टेल ऑफ फोर सिटीज, कोर्ट हेल्ड वैलिड एंड मोशन पिक्चर वाज एबल टू स्टर अप इमोशंस मोर डीपली देन एनी अदर प्रोडक्ट ऑफ आर्ट। मूवीज का ज्यादा इंपैक्ट आता है ना, बच्चे मूवीज देखते हैं, बहुत सारे बच्चे इंबाइब भी करते हैं मूवी को देखते, उसमें हीरो ने ये किया था, हीरोइन ने ये किया था, so that classification was held valid. As I have mentioned, court will see the reasonableness of restrictions, not of law. जो restrictions impose की जा रही है वो reasonable है या नहीं है, court will see that part only.
not the law, whether the law is reasonable or not. Even prohibition may also be reasonable. A right of freedom of speech and expression includes right of silence also. Very famous judgment, national anthem case. Bijoy Emmanuel versus State of Kerala, popularly known as national anthem case. स्कूल के बच्चे थे, राष्ट्रगान चल रहा था, जिस सेक्ट से वो बच्चे बिलोंग करते थे वो कहते थे कि हमारे फेथ के और बिलीफ के अगेंस्ट है, हम राष्ट्रगान गाएं। दे स्टूड अप डिसिप्लिनली, इन ए डिसिप्लिन मैनर, बट उन्होंने राष्ट्रगान नहीं गाया, उनको रेस्ट्रिक्ट कर दिया गया, स्कूल से निकाल दिया गया। दे केम टू सुप्रीम कोर्ट के इन्होंने नेशनल एंथम का अपमान किया है, दैट इज पॉसिबल, एक एक्ट है, ऑनर ऑफ नेशनल एंथम करके एक एक्ट है अलग से, इट इज वायलेशन ऑफ दैट लॉ इज देयर, बट सुप्रीम कोर्ट हेल्ड दैट दे हैव नॉट वायलेटेड दैट, दे स्टूड अप इन ए डिसिप्लिन्ड मैनर, और कोई उन्होंने इनडिसिप्लिन नहीं किया, एंड राइट ऑफ फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन इंक्लूड्स राइट ऑफ साइलेंस ऑल्सो, इट हैज बीन हेल्ड इन दैट केस। So far as reasonable restrictions are concerned, question arose whether that is within the territory of India or out of country also. मेनका गांधी इंडिया से बाहर जाना चाहती थी, उनका पासपोर्ट इंफॉर्म कर लिया गया। So it was held that freedom of speech and expression is as good as in India, as good as out of country also, which is confirmed. Because you have every right to gather information from other countries also, which may be relevant for a person, for his development, or for the development of the society. Now, pre-censorship. Brij Mohan versus State of Delhi, a case where दिल्ली में एक इंग्लिश वीकली न्यूज़पेपर चलता था, और कमिश्नर ऑफ दिल्ली जो थे उन्होंने एक ऑर्डर निकाल दिया कि आप जो भी पेपर छापेंगे अपना, उसकी एक डुप्लीकेट कॉपी हमारे पास भेजेंगे पब्लिश करने से पहले, हम उसको देखेंगे कि आपने कोई कम्युनल मैटर न्यूज और व्यूज अबाउट पाकिस्तान तो नहीं लिखा उसमें, और जब हम परमिशन देंगे उसके बाद आप छापेंगे। इट वॉज हेल्ड बाय द सुप्रीम कोर्ट कि प्री सेंसरशिप ऑन द राइट ऑफ फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन इज नॉट अलाउड एट ऑल, सो दैट वॉज कट डाउन, विच इज अगेंस्ट the spirit of Article 19(1)(a). Then Express Newspaper versus Union of India. Certain terms and conditions were imposed on all the newspapers that you have to take, you have to receive the aids from the government, otherwise you can't survive. It was held unconstitutional. However, in that case, it was held that the other part of that law, which was to ameliorate the service conditions of the employee of the newspaper, the same was held valid. कि आप किसी भी newspaper में या
प्रेस पे कोई ऐसी टर्म्स एंड कंडीशन लगाते हैं कि आप अपने एम्प्लॉयज को इतने घंटे रखोगे, उनको इन टर्म्स एंड कंडीशन पे रखोगे, उनकी जो कंडीशंस हैं उसको इम्प्रूव करने के लिए अगर स्टेट लॉ लाती है तो दैट इज वैलिड, दैट इज नॉट अगेंस्ट द स्पिरिट ऑफ आर्टिकल 91A, दैट इज नॉट अनरीजनेबल। देन रमेश थापर वर्सेस स्टेट ऑफ मद्रास, मद्रास के अंदर एक न्यूज़पेपर था क्रॉस रोड, इट वॉज बैंड बाय द गवर्नमेंट ऑफ मद्रास एट दैट टाइम एंड सेव वॉज डन ऑन द ग्राउंड ऑफ पब्लिक ऑर्डर। ये जो क्रॉस रोड आपका ये पेपर है इससे पब्लिक ऑर्डर डिस्टर्ब हो रहा है, दैट वॉज हेल्ड वेलिड बट सॉरी दैट वॉज हेल्ड इन वेलिड बट सब्सिक्वेंटली एट दैट टाइम रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन जो मैंने बताई है 91A पे, पब्लिक ऑर्डर वॉज नॉट देयर, इट वॉज एडिड आफ्टर फर्स्ट अमेंडमेंट। बट अगर आज उस केस को डिसाइड किया जाए टूडे, अगर रमेश ठाकुर और स्टेट ऑफ मद्रास पे सेम फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसिस पे दोबारा अगर आर्गुमेंट्स हो देन इट मे बी रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन, क्योंकि पब्लिक ऑर्डर वहां नहीं था, बाद में एड हुआ। देन सागर पेपर्स लिमिटेड वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया, वेरी फेमस केस, स्टेट केम विद ए लॉ विच फिक्स्ड मिनिमम प्राइस एंड नंबर ऑफ पेजेस के आपका जो पेपर होगा न्यूज पेपर होगा उसका मिनिमम प्राइस ये रखेंगे आप और पेजेस इतने रखेंगे, इससे ज्यादा नहीं रखेंगे। इट वॉज चैलेंज्ड, कोर्ट ने कहा कि आप अगर प्राइस उसका लिमिटेड फिक्स आपने कर दिया और पेज भी फिक्स कर दिए, जब पेज फिक्स कर दिए तो नेचुरली आप कमर्शियल एड वगैरह नहीं ले सकते, जो उससे आपको पैसा मिलना था वो नहीं मिलेगा। अगर वो नहीं मिलेगा पेपर को सर्वाइव करने के लिए क्या करना पड़ेगा, अपना रेट बढ़ाना पड़ेगा। अगर पेपर रेट बढ़ाएगा, भाई जो चीज एक न्यूज़पेपर मुझे 10 रुपए मिल रहा है वही न्यूज 8 रुपए मिल रही, 8 रुपए वाले का लूंगा तो उसका सर्कुलेशन कम होगा। और आप जो पेजेस को फिक्स कर रहे हैं, पेज फिक्स कर रहे हैं, कमर्शियल एड नहीं आएगी, कमर्शियल एड अगर नहीं आएगी तो आपका सर्वाइव करना मुश्किल हो जाएगा। अपार्ट फ्रॉम दैट अपने न्यूज व्यूज और आइडियाज को जितना हम एक्सप्रेस करना चाहते हैं उतना नहीं कर सकते, क्योंकि आपने पेज रेस्ट्रिक्ट कर दिए ना। मैं 10 आर्टिकल आज मेरे पास तैयार, 10 न्यूज है, हॉट न्यूज है कंट्री की, अब आपने उसको लिमिट कर दिया तो मैं 8 ही दे सकता हूं, 10 पूरी नहीं दे सकता हूं। तो इनडायरेक्टली आप न्यूज व्यूज और आइडिया को मेरे रेस्ट्रिक्ट कर रहे हैं, इट वॉज हेल्ड अनकॉन्स्टिट्यूशनल, इट वॉज नॉट ए रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन। द कोर्ट स्ट्रक डाउन एंड सेड 91A कांट बी टेकन अवे बाय पुटिंग रेस्ट्रिक्शंस ऑन द बिजनेस एक्टिविटी ऑफ द सिटीजन। सिटीजन मीन्स इनडायरेक्टली न्यूज़पेपर, शेयर होल्डर उसके, एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड आफ्टर बैंक नेशनलाइजेशन केस एंड न्यूज़पेपर केस, शेयर होल्डर को राइट दे दिया, इनडायरेक्टली पेपर को राइट दे दिया। बेनिट कोलमैन एंड कंपनी वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया, सो फार एज माई नॉलेज इज कंसर्न इट इज टाइम्स ऑफ इंडिया। In this case, news print control order was brought by the state. News print control order, क्या था?
जिसपे न्यूज छपते हैं अखबार के, जिस पेपर पे, उस पेपर को इंपोर्ट किया जाता था उस जमाने में, इंडिया में नहीं बनता था, तो उसमें कोटा फिक्स कर रखा था कि भाई उसमें होता क्या था, मेनली प्रॉब्लम क्या थी। सभी न्यूज़पेपर वाले जो असली उसका मुद्दे की जो जड़ थी वो ये थी कि अब मैंने एक छोटा सा न्यूज़पेपर चला लिया, अब मुझे भी कोटा उतना मिल रहा है, मैंने कोटा लिया, महीने में एक दो अखबार छापे, बाकी बचा लिया वो सारा पेपर, और जो बड़े न्यूज़पेपर वाले थे उनको ब्लैक में बेच दिया। तो गवर्नमेंट ने कहा नहीं, हम ये जो लेके आए हैं ये इसलिए लेके आए हैं जो स्मॉल न्यूज़पेपर्स हैं, टू प्रोटेक्ट देयर इंटरेस्ट। लेकिन कोर्ट ने क्या कहा, कोर्ट ने कहा अगेन द सेम इंटरप्रिटेशन कि इट इज नॉट ए न्यूज प्रिंट कंट्रोल पॉलिसी, इट वॉज सेड इन दैट केस दैट इट इज ए न्यूज़पेपर कंट्रोल पॉलिसी। आप न्यूज़पेपर को कंट्रोल करना चाहते हैं कि आप 10 पेज से ज्यादा बड़ा न्यूज़पेपर आप नहीं छाप सकते। इट वॉज हेल्ड अगेंस्ट द स्पिरिट ऑफ आर्टिकल 19(1)(a). अगेन वो रीजनिंग जो साकल पेपर केस में मैंने बताया था, सेम रीजनिंग, इकोनॉमिक वायबिलिटी, आपको एड नहीं मिलेगी, न्यूज व्यूज आइडियाज आपके कर्टेल होंगे, सर्कुलेशन कम हो जाएगा, तो सेम आर्गुमेंट। देन इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया, एक इंपोर्ट ड्यूटी लगाई गई, जो पेपर बाहर से मंगाते थे न्यूज़पेपर वाले, इंपोर्ट ड्यूटी लगा दी और लेवी ऑफ ऑक्सिलियरी ड्यूटी ऑन न्यूज प्रिंट इंडस्ट्री। कोर्ट ने कहा नो डाउट न्यूज़पेपर इनकम टैक्स भी देंगे, न्यूज़पेपर और जो इंडिया में रीजनेबल टैक्सेस हैं वो सारे पे करेंगे, अगर आपने इंपोर्ट ड्यूटी हैवी लगा दी, ऑक्सिलियरी ड्यूटी लगा दी है, तो उससे न्यूज़पेपर क्या होगा, कॉस्टली हो जाएगा। भाई मैं महंगा माल इंपोर्ट करूंगा, उस पर न्यूज़पेपर छापूंगा अपना, तो मेरे न्यूज़पेपर की कीमत बढ़ेगी ना, जब रेट मुझे बढ़ाना पड़ेगा, अगेन वो सर्कुलेशन उसका इफेक्ट होगा, सर्कुलेशन इफेक्ट होगा, मेरा न्यूज व्यूज आइडियाज इफेक्ट होगा, तो अगेन सेम इंटरप्रिटेशन एंड देट वॉज हेल्ड अनकॉन्स्टिट्यूशनल। एक्सप्रेस न्यूज़पेपर केस, डायरेक्ट एंड इनएविटेबल इफेक्ट टेस्ट वाज गिवन इन दैट केस। जहां तक मुझे याद आ रहा है, जब हम लोग स्टूडेंट लाइफ में थे, न्यूज़पेपर पढ़ते थे, तो ये आता था टाइम्स ऑफ इंडिया प्रो गवर्नमेंट है और इंडियन एक्सप्रेस वगैरह ये एंटी गवर्नमेंट बोलते हैं। गवर्नमेंट ने क्या किया, एक्सप्रेस न्यूज़पेपर को एक नोटिस भेजा कि आपकी ये जो बिल्डिंग है जो हमने लीज पे दे रखी है, हम इसको फॉरफिट करने जा रहे हैं, क्यों, आपने जो बिल्डिंग बनाई है ये उसमें म्यूनिसिपल लॉज का वायलेशन किया और इस बिल्डिंग को डिमोलिश करेंगे आप। They went to Supreme Court. Supreme Court ने कहा it is direct and immediate threat to the freedom of speech and expression, which is conferred on the citizens under Article 19(1)(a) in our Constitution and mentioned in golden letters. It is direct and immediate and direct curtailment on the restrictions on the newspaper. So direct and immediate effect. In case direct and immediate effect is there on the freedom, on the right of freedom of speech and expression, then
the court will not go by all these things, ke whether he has followed the bylaws and all these things. For that you go to the court. See, in that way, ये कोई तरीका नहीं है आपका, हम वो पूरा जो लीज है उसको भी फॉरफिट कर रहे हैं हम, और आपकी बिल्डिंग को डिमोलिश कर देंगे. That case was represented by Jethmalani. वो Bennett Coleman and Company case was also represented by Jethmalani जी. और so far I remember, it was submitted by Jethmalani that it is not a newsprint control policy, it is a newspaper control policy. Then advertisements, Amdard case I have already discussed. In that case, validity of drugs and magic remedies, objectionable advertisement. The act was challenged. The act put restrictions on publishing the ads to cure disease by magic. Court held advertisement falls under 191A, as I have already told you. That is also one form of expression. यहाँ आप लोगों ने देखा होगा कि जब भी दवाई खरीद के लाते हैं उसके साथ एक पर्चा भी आता है साथ, तो उसके बारे में बताता है इसके फायदे नुकसान है, ऐसे लो ये करो वो करो. यहाँ बारों में इलेक्शन होते हैं, इलेक्शन के टाइम में कैंडिडेट्स अपने एजेंडाज बनाते हैं, पंपलेट छपवाते हैं, चैम्बर टू चैम्बर बंटवाते हैं. दैट इज ऑल्सो फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन. दैट इज ऑल्सो एक्सप्रेशन दैट कैन नॉट बी कंटेन्ड. वो हम लोग बैनर होर्डिंग लगाते हैं, दैट इज अगेन ए एक्सप्रेशन. बट प्रोवाइडेड उस पर रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन कैसे लग जाती है, होर्डिंग बैनर वगैरह क्यों हटवा देते हैं, MCD क्यों हटा देते हैं. वो इन द इंटरेस्ट ऑफ जनरल पब्लिक, रेड लाइट नहीं दिखती और दस प्रॉब्लम आती है. अपार्ट फ्रॉम दैट, आपका एक्सप्रेशन क्या है उस पर, जीरो. आप यही तो लिख रहे हैं, वोट स्पोर्ट एंड इलेक्ट फलाना फलाना नथुलाल फॉर द पोस्ट ऑफ सो एंड सो, बैलेट नंबर सो एंड सो, मोबाइल नंबर सो एंड चंप नंबर सो एंड सो, बट यू आर नॉट एक्सप्रेसिंग एनीथिंग इन दैट. बट इन केस डेफिनेटली आई फील सो कि आप उस होर्डिंग के ऊपर अपने कुछ व्यूज भी एक्सप्रेस कर दें, आइडियाज एक्सप्रेस कर दें, देन इट विल बी वेरी डिफिकल्ट टू रिमूव दैट. यू हैव द राइट. Again, in Hamdard case, it was dealt with commerce and trade, not propagating ideas and prohibiting drugs, not fall under Article 91A. Every advertisement does not fall under Article 91A. Hamdard lost the case. But after Tata Press case, Hamdard has limited application. Tata Press case, yellow pages, as I have already told. Then, section 124AIPC, sedition. अगर एक तरीके से कहा जाए, 124A में भी आदमी अपने व्यूज ही तो एक्सप्रेस कर रहा है, वो तो स्टेट को तकलीफ हो रही है कि आप हमारे गेस्ट बोल रहे हो, स्टेट की सॉवरेंटी इंटेग्रिटी को खतरा हो गया जी, ये हो गया वो हो गया. बट टेक्निकली दैट इज ऑल्सो फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन. बट अगेन इट वॉज हेल्ड वेलिड, रीजन बींग ऑन reasonable ground, restrictions on reasonable grounds. In spite of the fact that जो reasonable restrictions है 192 में, सात restrictions हमने बताई, उसमें sedition word नहीं है. Otherwise expressly it should have been there. But even though
by way of analogy and security of the state, then sovereignty and integrity of the country, it has been held valid. But Kedarnath versus state of Bihar, in case some freedom of speech and expression is there, then on the ground of public order, it may disturb the public order, then it is valid. Then 19(1)(d), I am touching the relevant part only, not each and every. Freedom of movement. In 19(1)(d), freedom of movement is a fundamental right. But in Kharag Singh versus state and Govind versus state, two cases. Govind versus state or Kharag Singh versus state, dono cases mein wo 10 जनवरी होते ना इलाके में, 15 अगस्त आ गया जी, 26 जनवरी आ गई, पुलिस पे बड़ा प्रेशर आता है, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना है, वो क्या करते हैं? 110 जी, वो देखते हैं कि भाई जो लोग क्रिमिनल एक्टिविटीज कर सकते हैं, डिस्टरबेंस कर सकते हैं, तो रात को जाएंगे उनके घर पे विजिट करेंगे, डोमिसिलियरी विजिट्स, सर्विलेंस करेंगे, उनको वॉच करेंगे, भाई जो क्रिमिनल माइंड के लोग वही कर सकते हैं। 10 नंबरी क्या होता है पता आप लोगों को? दुनिया एक नंबरी तो मैं 10 नंबरी, डू यू नो व्हाट इज 10 नंबरी? जब कोई व्यक्ति एक लिमिट से ज्यादा क्राइम कर देता है किसी एरिया में, पुलिस के पास एसएचओ जो होता है, पुलिस के पास एक रजिस्टर नंबर 10 होता है, रजिस्टर नंबर 10, उसमें उनकी एंट्री कर दी जाती है, तो इसलिए 10 नंबरी कहा जाता है, सिंस देयर नेम हैज बीन एंटर्ड इन रजिस्टर नंबर 10 ऑफ द पुलिस। तो वहां पर वो डोमिसिलरी विजिट्स और सर्वेलेंस वगैरह करते हैं। ही वेंट टू द कोर्ट इन स्पाइट ऑफ द फैक्ट कि माय नेम हैज बीन एंटर्ड इन द रजिस्टर नंबर 10, आई हैव क्रिमिनल बैकग्राउंड एंड ऑल दीज थिंग्स, बट स्टिल आई एम ह्यूमन बींग, मैं ह्यूमन से इनह्यूमन तो नहीं हो गया ना। मैं अपने घर में रात को 12 बजे सोया हूं, पुलिस आ जाएगी मेरे घर में, दरवाजा खटखटाएगी, मुझे चेक करेगी, मेरे नेबर्स में चारों तरफ मेरे रेपुटेशन को डाउनग्रेड करेगी। कोर्ट हेल्ड हर आदमी को फ्रीडम ऑफ मूवमेंट है, अगर वो अपने घर में है, घर से बाहर घूम रहा है, बट प्रोवाइडेड जो डोमिसिलरी जो विजिट्स है, जो घर पे घुस के दरवाजा खटखटा रहे हैं, दैट पार्ट इज इनवैलिड। बट हाउएवर एक जनरल सर्विलेंस रखना या वॉच रखना, दैट पार्ट इज वैलिड, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर भी मेंटेन करना है। और चूंकि घर में जा रहे थे, दरवाजा खटखटा रहे थे, फर्स्ट टाइम गोविंद वर्सी स्टेट में इट वाज हेल्ड के राइट टू प्राइवेसी इज अ फंडामेंटल राइट, दो इट वाज ऑब्जर्व बाय द कोर्ट दैट इट विल प्रोग्रेस सब्सिक्वेंटली फ्रॉम केस टू केस। एनीथिंग ऑन आर्टिकल 19? किसी को कोई कंफ्यूजन है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही, छोटी छोटी चीजें हैं, रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस बाई लॉ की जा सकती है, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से नहीं की जा सकती, रीजनेबलनेस का स्टैंडर्ड मैंने बता दिया,
कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं कि कहीं कहते हैं आप रीजनेबल है, कहीं कहते नहीं है, वेरीज फ्रॉम केस टू केस, प्राइवेट पर्सन ईच एंड एवरीथिंग. देन मेनली ऑल दीज न्यूज़पेपर्स केस, साकल बेरिट कोलमैन कंपनी केस, देन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर केस, देन कमर्शियल एडवर्टीजमेंट्स, देन राइट ऑफ साइलेंस, नेशनल एंथम केस, ये क्वेश्चन अक्सर आता है एग्जाम. In which case it was held, right to silence is also a fundamental right. Under Article 91A, National Anthem case, यही लिखा होता है. वो बीजे यूमैनुअल वर्सेस स्टेट ऑफ केरला नहीं आता है, नेशनल एंथम केस ही आता है अक्सर. तो उधर 16 में इंदिरा सानी मंडल केस बड़ा इम्पोर्टेंट है, बहुत जगह आता है जहाँ भी आप एग्जाम देंगे उसके अंदर उसका जिक्र जरूर आता है. तो ये सब है. नाउ Should I continue? Yes, sir. या बोर हो रहे हैं आप लोग? नहीं नहीं, कंटिन्यू करिए सर. यस, आवाज में दम नहीं है. यस सर. आप कंटिन्यू करें सर. कंटिन्यू करें. आप बोर हो गए तो रहने दो. नहीं आप क्या कीजिएगा सर, काफी हो गया. काफी हो गया, बहुत हो गया है. नहीं, ये छोटी छोटी चीजें ना आपको डे टू डे लाइफ पे जब तक आप नहीं समझेंगे आप केस को याद नहीं कर पाते. और याद करने के लिए जब तक आप उसकी फंडामेंटल चीजों को, कॉमन सेंस है, लॉ इज ए कॉमन सेंस, लॉ इज रिफ्लेक्शन ऑफ सोसाइटी. In any society, what is right, what is wrong? Who will decide? If bulk of the people in a society, they feel it is wrong, then it is wrong. If bulk of the people in the society, they feel it is right. For example, kuch bhi ho jata hai. Yahan bar mein jitni bar complaint aati hai, kisi लेडी एडवोकेट ने किसी मेल एडवोकेट को कुछ बोल दिया और मेल एडवोकेट ने बड़ी चिल्ला के जोर की आवाज में उसको भला बुरा बोल दिया. देखिए हाइपोथेटिकल सिचुएशन, गलती हमारी फीमेल लेडी की थी, बट मैक्सिमम लोग क्या कहेंगे, नहीं ये गलत किया तूने, लेडी के साथ बदतमीजी की तूने, कोई प्रॉब्लम थी कंप्लेंट करता यहां आता, बदतमीजी करने की क्या जरूरत थी. तो दिस इज रॉन्ग, वो कॉमन सेंस है लॉ, हर आदमी को पता है राइट क्या है रॉन्ग क्या है. हम लोग सोचते हैं ऐसा, बट जब पढ़ते हैं ना तो हम ये भूल जाते हैं कि कॉमन सेंस है, तो वो रट्टा लगाने पे लग जाते हैं कि नहीं ये ऐसे ऐसे लिखा, बस वो उतने में हम कन्फाइन कर जाते हैं, बाहर नहीं सोचते. इसलिए लोग को याद करने में पढ़ने में थोड़ी प्रॉब्लम लगती है. अगर आप कॉमन सेंस से चलेंगे तो लॉ में कोई प्रॉब्लम नहीं, कहीं से कहीं ना, वेरी सिंपल, बहुत ही प्लेन, बहुत सीधा और बहुत सिंपल लॉ, वेरी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट ऑल्सो. कॉन्स्टिट्यूशन मैंने पहले इसलिए स्टार्ट किया कि बहुत सारे बच्चे ना कॉन्स्टिट्यूशन से ज्यादा डरते हैं, उनको लगता है कॉन्स्टिट्यूशन बड़ा वो टिपिकल है, कॉम्प्लिकेटेड है, कंफ्यूजिंग है. तो आई एम ट्राइंग माई लेवल दी बेस्ट टू मेक इट एज सिंपल एज मैक्सिमम. और शायद काफी हद तक मैं कन्वे करने में आई थिंक आई एम सक्सेसफुल. आप देखिए ज्यूरिसप्रूडेंस जब आप लोगों को पढ़ाया जाएगा, प्रोफेसर हार्ट की एक थ्योरी है प्राइमरी रूल्स और सेकेंडरी रूल्स, ये क्वेश्चन भी आता है बहुत सारे एग्जाम में, जूरिसप्रूडेंस में प्राइमरी और सेकेंडरी रूल्स का कॉन्सेप्ट किसने दिया, प्रोफेसर हार्ट ने. जैसे ग्रुम नोम का आता है कैल्सन का, रोस्को बाउंड की सोशल इंजीनियरिंग आती है, ऑस्टिन का आता है लॉ इज जनरल कमांड ऑफ सोवरन बैक्ड बाय सैंक्शन, सैंक्शन मींस कॉर्पोरियल सैंक्शन, नहीं मानोगे तो डंडा मारेंगे आपको बिकॉज ही वाज आर्मी पर्सन. दो उसने ये कहते हैं बेंथम की थ्योरी को चुराया था ऑस्टिन ने, दीज आर द एलिगेशन अगेंस्ट हिम. अब प्रोफेसर हार्ट को अगर आप प्राइमरी और सेकेंडरी रूल्स बच्चों को समझाएंगे, अगर उसको पढ़ के बताएंगे
चाहे डाइस की बुक है या जो भी है, समझ में नहीं आता है। बट वेरी सिंपल, क्या है, रोड पे जा रहे हैं, क्या है, आपको लेफ्ट साइड में गाड़ी चलानी है, दिस इज प्राइमरी रूल। अगर आप उसको तोड़ेंगे, रॉन्ग साइड जाएंगे, क्या होगा, एक्सीडेंट हो जाएगा, दिस इज सेकेंडरी रूल। तो कॉमन सेंस में, डे टू डे लाइफ में आपको देखना है चीजों को। हम आर्टिकल 20 में जब पढ़ेंगे प्रोविजन ऑफ सेल्फ इंक्रिमिनेशन, उसमें ए पर्सन कैन नॉट बी फोर्स्ड टू बी ए विटनेस अगेंस्ट हिमसेल्फ। एनडीपीएस एक्ट है, कोई भी आदमी कोई स्टेटमेंट देता पुलिस के सामने, दैट इज नॉट एडमिसिबल इन लॉ ऑफ एविडेंस, लेकिन एनडीपीएस में एडमिसिबल है। अक्सर क्या होता है, एनडीपीएस के जो लोग होते हैं वो बड़े हार्डकोर क्रिमिनल होते हैं, वो स्टेटमेंट देते ही नहीं, तो वो उनको बड़ा टॉर्चर करते हैं। क्योंकि उसमें ये भी है ना कि वॉलेंटरली आप कोई अपने गेस्ट बोल रहे हैं विदाउट एनी कोएर्शन, ड्यूरेस और प्रेशर, देन इट इज एडमिसिबल। अगर ये नहीं होगा कोर्ट में जाकर प्लीड गिल्टी करके कैसे आप अपना सेटल करेंगे डिस्प्यूट। कोर्ट में जाके हम बहुत बार केसेस में प्लीड गिल्टी कर देते हैं ना, फिर कहेंगे भाई यू कांट मेक स्टेटमेंट अगेंस्ट यूर इंटरेस्ट। प्लीड गिल्टी करना तो है, आप पनिशमेंट भी हो सकती, जेल भी जा सकते, बट विदाउट फोर्स अगर है और वॉलेंटरली, देन इट इज एडमिसिबल। तो एनडीपीएस में वो क्या करते हैं, उनको टॉर्चर करते हैं, तरह तरह के तरीके, सोने नहीं देंगे, मुंह पे पानी मारते रहेंगे, कुछ करते रहेंगे। इसीलिए जो लोग एनडीपीएस के केसेस करते हैं वो अक्सर उनका क्लाइंट जब भी आता हो बड़ा वो शोर मचाते रहेंगे, मेडिकल कराओ, मेडिकल कराओ, मेडिकल कराओ। और कई बार कुछ अपने क्लाइंटों को ना सलाह दे देते हैं, मौका लगे दीवार में सर मार दो, अपनी टांग तोड़ दो, हाथ में चोट मार लो, और फिर वो कोर्ट में आके कहेंगे, क्योंकि जो ड्रग की स्मगलिंग करते बड़े हार्डकोर क्रिमिनल होते हैं, तो कोर्ट में आके कहेंगे जी इन्होंने हमें टॉर्चर करके तब स्टेटमेंट लिए, ये दैट्स व्हाई इट इज नॉट एडमिसिबल अगेंस्ट मी, और उसी पे एक्विटल हो जाता है। इन केस दे आर एबल टू डू इट एस्टेब्लिश इन द कोर्ट ऑफ लॉ, दे विल बी एक्विटेड। क्या भाई, उसने जो भी स्टेटमेंट दी है, आपको जो भी बोला है, वो वॉलंटरली नहीं बोला है, आपने मार के पीट के उसे वो स्टेटमेंट रिकॉर्ड किए उसकी। तो दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द ग्राउंड फॉर एक्विटल। ये एक प्रैक्टिकल एस्पेक्ट आप लोगों को भी बता रहा हूं। चलो फिर नेक्स्ट क्लास में करते हैं।